ब्रेक दबाते ही अगर ये आवाज आ रही है तो ये डेंजरस हो सकती है। अब बात करते हैं इसकी रीजंस की। नंबर 1, डस्ट एंड डेब्री। ब्रेक पैड्स और डिस्क के बीच में अगर मिट्टी या पत्थर चला जाए तो ये आवाज आ सकती है। सोल्यूशन, ब्रेक क्लीनिंग करवाओ, सिंपल फिक्स। नंबर 2, पुराने ब्रेक पैड्स। अगर मेटल ऑन मेटल जैसी आवाज लगती है, समझ लो ब्रेक पैड्स घिस चुके हैं। सोल्यूशन, तुरंत रिप्लेस करवाओ वरना डिस्क भी डैमेज हो सकती है। नंबर 3, मॉइस्चर या रस्ट का जमा होना। बारिश के बाद अगर गाड़ी लंबे टाइम तक आइडल है तो डिस्क पे रस्ट आ जाता है। पहले कुछ ब्रेकिंग में ही आवाज आएगी, 1-2 बार ब्रेक मारने के बाद आवाज चली जाएगी। नंबर 4, लो क्वालिटी ब्रेक पैड्स। सस्ते और लोकल ब्रेक पैड्स में क्वालिटी नहीं होती, इस वजह से परमानेंट स्क्रीचिंग हो सकती है। सोल्यूशन, हमेशा OEM या अच्छे क्वालिटी के ब्रांड्स के ही यूज करो। नंबर 5, ब्रेक हार्डवेयर इशू। कैलिपर जाम हो गया हो या स्लाइडर पिन स्टक हो गई हो तो अनइवन ब्रेकिंग और साउंड दोनों आते हैं। सोल्यूशन, मैकेनिक को चेक करने दो, ये टेक्निकल चीज है। ब्रेक साउंड को इग्नोर मत करो, ये वार्निंग है। सेफ्टी पे कॉम्प्रोमाइज मत करो। ऐसी कार सेफ्टी टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और ये वीडियो को लाइक करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।